अस्सलाम दोस्तों, क्या हाल चाल है आपका? ठीक ठाक है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र है ठीक ठाक हूँ। अच्छा, मैंने आपसे बात करनी थी। नॉर्दर्न एरिया में आजकल आपको होता है सैलाब, और सैलाब की ज़दगान की वजह से बहुत से लोग मुतासिर हुए हैं। तो अल्लाह ताला हमें भी तौफीक दे उनकी हेल्प करने की, और आप भी कीजिएगा इंशाल्लाह। अल्लाह ताला जितनी हिम्मत दी और तौफीक दी हम भी करेंगे। तो मुझे उससे एक ना किस्सा याद आ गया। एक बार ना हमने प्लान बनाया कि हम ना बाइक्स के ऊपर ना 1 to 5 आपको होता है 1 to 5 के साथ एक छोटा सा कीड़ा भी मिलता है जो आपको कहता है कि तेज़ चलाओ तेज़ चलाओ। तो हमने दो बाइक्स ना अरेंज की। हमने कहा हम उसके ऊपर ना चलते हैं कलर कहार दरिया नीलवन लेक है वहाँ पे ना। वो दरिया में एक नीलवन लेक है वहाँ पे। वो काफ़ी नीचे जाके उसके वहाँ पॉन्ड्स बने हुए हैं 7 फुट 5 फुट 6 फुट, और लाइव फिशिंग है वहाँ पे ना। मछलियाँ आपको ना इतना साफ पानी कि मछलियाँ अंदर आपको नजर आ रही होती हैं। तो मैंने गूगल पे देखा था, तो मुझे बड़ा शौक चढ़ा। मैं कहा यार वहाँ पे जाना। मैंने अपने दोस्त को अप्रोच किया, चल चल। उसने कहा यार अकेला चलने लगता तो एक और बंदे को तैयार कर दे, इसका 1 to 5 है। मैं कहा ठीक है जी, कोई मसला नहीं। हमने लड़का और लड़की, हमने कोल्ड लड़का हमने तैयार कर लिया। हमने कहा चलो जी चलें। तो भाई मैंने उसको कहा कि कहते यार अकेला बंदा, इतना लंबा सफ़र है, ऊपर से हमने नाइट को निकलना है तो अच्छी बात नहीं है। हमने कहा चलो ठीक है। हाँ, उसने एक दोस्त है उसका, उसने ना उसको तैयार किया। उसने कहा यार हम चलते हैं। मैंने कहा एक बंदा अरेंज कर लेते हैं, 415 वाला, यानी कि 2 लड़के और हो जाएंगे और मैं हो जाऊँगा। हम 2 हो जाएंगे तो ना 4 लड़के चढ़ जाएंगे। और लाइट दी यानी सुबह से मक्खियाँ बिम बिम खा रही हैं, इसकी आपने टेंशन लेनी है। रिजल्ट कैसा आ रहा है ना, अच्छा कैमरा, मोबाइल अच्छा मिला। अच्छा बाबा जी, हम चल पड़े। हमने उसको एक और बंदे को हमने एंगेज किया अपने साथ। उसके बाद नया 1 to 5 का हमारा भी 1 to 5 तैयार आया था। हम निकल पड़े। हमने उसको काम शादरे से हमने उसको पिक करना था। मतलब हमने वहाँ से ना हमने मिल के चलना था। हम मुल्तान रोड को हमने GT रोड को हमने ना किया, हम GT रोड के ऊपर जाएंगे। यकीन करें, उधर जब हम गुजरा वाले को हमने क्रॉस किया ना, गुजरा वाले को क्रॉस किया तो आगे सन्नाटा और बादल आ गए। और रात को तकरीबन 12:30 का टाइम। और ट्राली आपको पता है जब रात 11 बजे के बाद इतनी बड़ी ट्राले चल रहे होते हैं, ट्राले चले और हमारे पास जूम जूम करके गुजरे। हाँ, हमने अपना 1 to 5 बुगाई रखा। तो काफ़ी टाइम हो गया, तकरीबन 2 से 2:30 बजे का टाइम था तकरीबन, जब हम, मेरे ख्याल से यही टाइम था अप्रोक्सीमेटली, ऊपर नीचे थोड़ा सा होगा। हम दरिया झेलम के ऊपर पहुँचे। दरिया झेलम का क्या व्यू था, इतना पानी उस वक्त चढ़ा था। अल्लाह माफ़ करे, अब तो बहुत ज़्यादा हो गया ना। उस वक्त सैलाब वगैरह का कोई मसला नहीं था, वैसे ही पानी चढ़ा था। जब कभी कभी चढ़ता है, मौसम होता है ना कि पानी चढ़ जाता है, तो पानी चढ़ गया था। तो अच्छा, पानी बहुत चढ़ा था वहाँ पे। हमने तस्वीरें ली, हमें बड़ा अच्छा लगा, मतलब बड़ा मज़ा आ रहा था। फिलहाल तो हम फन खा रहे थे भाई, बहुत मज़ा आ रहा है। अब हमने ना बाइक चला दी, तो पिंडी के पास आके ना हमने वहाँ पे ना नाश्ता किया। बड़ा मज़े का नाश्ता था। उस वक्त सुबह हो गई थी 3 6 7 बज रहे थे 300। हमें बड़ा मज़ा आ रहा था भाई, अभी तक तो सारा कुछ सेट है। वहाँ जब हम आगे जा रहे थे तो हमने इससे पूछा कि हमने ऐसे ना कलर कहा कि ना दरिया नीलवन लेक पे जाना है। तो उन्होंने मेरे साथ साथ बताया। अब हमने जाना था किसी और साइड से, तो हम चले गए चकवाल वाली साइड से। यार वो पथरीला इलाका था, पत्थर वाला इलाका था। और वो हम जा रहे हैं और रास्ता ही ना ख़त्म। तो किसी ने कहा कि आप ना ऊपर से आ गए हैं, आपको कम से कम भी पता नहीं 20-25 किलोमीटर ऊपर से पार है आप जहाँ जा रहे हो। अब हमने बाइक चलाते गए, अचानक हमारी बाइक भी पंचर हो गई। तो बाइक फिर डेढ़ना शुरू हो गई, वहाँ से हमारी जलालत शुरू हो गई। बाइक डेढ़ के हम तक 1.5-2 किलोमीटर हमने बाइक रेडी। तो एक बंदा हमें जो कच्चे से जिसने शॉप की थी, उसने पंचर लगवाया बाइक, बोल करना बाइक सेट हो गई। हम निकल पड़े दोबारा। इतने प्यारे प्यारे मंजर, इतने खूबसूरत, ऐसे ढिलवाने ऊपर नीचे चकवाल वाली साइड से जब हम जा रहे थे, तो इधर उधर इतने प्यारे खूबसूरत गांव थे, बड़ा प्यारा व्यू था। लेकिन रास्ता ना ख़त्म हो, हम पता नहीं कितने पहाड़ से ऐसे घूमते हुए हम तकरीबन हमने टोटल आपको बता रहा हूँ आन जान तकरीबन 22 घंटे सिर्फ बाइक चलाई, मतलब 10-10 मिनट के डिस्टेंस के ऊपर। लेकिन हम जो भी था हम पहुँच गए वहाँ पहुँचे तो हाइकिंग थी। हम तो यहाँ आधा पौना घंटा लगा के नीचे उतरे। वहाँ पे थोड़ा सा नहाए, कितना वो नहा लिया होगा, थके पड़े, बाइक चलाई थी इतनी ज़्यादा, 1-2 घंटे नहा लिया होगा। नहाने के बाद भाई अब हमने कहा चलो वापस चलते हैं। तो मैं जी अब हम ऊपर जाना शुरू हो गए। जाते गए हमें नीचे उतरते तो पौना घंटा लगा, तो ऊपर जाते गए 1-1.25 घंटा लगा। लाजिम बात है, ऊपर चढ़ते बंदे को लगता ही है टाइम। अब ऊपर चले गए, हम बड़ी मुश्किल से ऊपर पहुँचे। अब यकीन करें हमारे में हिम्मत नहीं थी कि हम बाइक चला सकें, हमारे में हिम्मत ख़त्म हो गई थी। अब मेरा दोस्त मुझे कहे अच्छा जी, घंटा लगा के हम 1-1.25 घंटा लगा के हम हाइकिंग करके हम वापस ऊपर गए।
अब हमें समझना है कि इनका नींद भी बड़ी, सारी रात बाइक चलाते रहे, आंखों में नींद और नए नए रास्तों से गुजरे थे, ऊपर नीचे आदत ही नहीं है आपको पता, लाहौर में सीधे सीधे रास्ते हैं सारे, ऊपर नीचे का सीन ही नहीं है। एक अंडरपास के अलावा वो भी बिल्कुल साफ सीधे सीधे होते हैं। अच्छा जी, अब सीन ये हो गया, अब हम एक शॉप पे बैठ के उस पर हमने पानी शानी पिया, हमने कहा यार क्या करें। अब मेरा दोस्त है कि बाइक किसी बस के ऊपर रखवाते हैं और चुप करके चलते हैं। मैं कहा यार इतना टाइम लगेगा, ऊपर कौन रखेगा कौन नहीं रखेगा, उनके भी हमें तरले करने पड़ेंगे। तो मैंने कहा यार चला लेते हैं, कोई बात नहीं, बहरहाल हम मान गए, मैं चलो चला लेते हैं। अब वहाँ से हमने बाइक खींची है, आते गए हैं कि मेरे दोस्त ने बहुत बाइक चलाई, मैंने बहुत कम चलाई थी, उसने बहुत चलाई मेरी बाइक। झेलम की काली पहाड़ियों के दरमियान हमारी बाइक भाग रही है जूम करके, इधर उधर बस गाड़ियाँ हैं, कोई बाइक नज़र नहीं आ रही। तो फर्स्ट टाइम हमारा सफ़र था बाइक के। अच्छा जब हम बाइक चलाई गए एक्चुअली हमारा जहन ये था कि हम कहीं रुक जाएं, मतलब मेरे दोस्त का जहन ये था कि हम कहीं रुक जाएं, और जो दूसरा लड़का था उसका भी जहन यही था, उसका जहन था कि मैंने भी सुबह जाना है। तो मैं कह रहा था नहीं जाना, मैं जॉब करता था कहीं पे, तो मैंने कहा भाई मुझे सुबह लाजमी जाना है। अब जो दूसरा था ना, हमने एक दूसरे को ना स्पीड मार लिया, हमने कहा जल्दी चलेंगे तो पहुंच जाएंगे हैं। दूसरे की बाइक पंचर हो गई, वो कब पीछे रह गया हमें नहीं पता, कब पीछे रह गया। वो गई पंचर वाली दुकान के ऊपर ना, वहाँ पे मंजी पड़ी थी, उसके ऊपर ही सो गए। पंचर लगी तो देखा होते ही सो जाइए, सवेरे आराम में निकलांगे। वो भाई वहाँ पे सो गया, ये उसने हमें बाद में बताया, क्योंकि फ़ोन वहाँ पे सिग्नल नहीं आ रहे थे, रोड थी बड़ी, वहाँ पे सिग्नल नहीं आ रहे थे। तो वल्लाह आलम क्या सीन था। अब हम भी चले गए, हम चलाई जा, आगे पेट्रोल पंप आ गया। तो मेरे दोस्त ने कहा यहाँ पे रुक जा। अब उसकी इतनी नशे वाली नींद थी कि वो हम रुक गए, वहाँ पे 2 मिनट बैठे बैठे सो गया वो। उसको मैं हिला रहा हूँ, कहता मैं नहीं जा सकता यार, मैं नहीं जा सकता, मुझसे नहीं चलनी बाइक। मैं क्या मैं चलाया, तो अभी हम गुजरात के पास थे, गुजरात अभी आना था। कहता मैं नहीं जा सकता यार। मैं क्या यार तेरी मेहरबानी, मैंने सुबह बाहर अतर ले तो ड्राइव कहता बाइक तू चला। मैं कहा ठीक है मैं चला देता हूँ। अब बाइक क्या चलनी थी, बाइक मुझे भी वैसे, मेरी भी वही हालत, उसकी भी। अच्छा हमने वापसी का प्लान बनाया था। एक्चुअली हम अब वापस आ रहे थे, क्योंकि हमने इतना सफ़र कर लिया था, तो हम 2 घंटे नहाए थे, तो हमने कहा बस यार वापस चले। अब हम लोग क्योंकि वहाँ पे थोड़ा सा नहाए थे, तो हमने वापसी का प्लान बनाया था यार वापस चले यार, बहुत टाइम हो गया, तो थकन भी बहुत हो गई थी। अब जी वापसी पे ना पेट्रोल पंप के ऊपर ना हम रोक लिया। वो मेरा दोस्त मुझे कह रहा है मैंने सोना है, मैं कहा नहीं हमने जाना है। और वो सड़क भी सारी ख़राब थी, वो बन रही थी अभी उस सड़क ना। तो वहाँ पे लोगों ने कहा कि भाईजान ये सड़क भी ख़राब है और इस सड़क पे वारदातें बहुत होती हैं, 2-2:30 का टाइम है, तो अच्छी बात नहीं, आप यहाँ पे स्टे कर लो, यहाँ पे बैठ जाओ, सामने स्टूल वगैरह कुर्सियाँ पड़ी हैं, फजेट आप निकल जाना, यहाँ पे वारदातें बड़ी होती हैं। हमने कहा नहीं हमने निकलना है, मैंने जोर डाला था कि निकलना है। वो तो कहता है बस हो जाऊँ किसी तरह, सुबह की सुबह देखी जाएगी। तो बाहर डालना मैंने कहा निकलो जी। अब हम वहाँ से पेट्रोल हमने डलवाया, हम निकल पड़े। निकले हैं, यकीन करें हम ऐसे थोड़ा सा आगे गए हैं, तो हमारे लेफ्ट साइड पे हमने खुद देखा कि उन्हें बाइक रोकी हुई और पिस्टल निकाल के भाई वो सामान खींच रहे हैं हमसे पीछे, पैसे पुसे ना ले रहे हैं। भाई हम तो डर गए, हमने और तेज़ भगा दी। अब हम जा रहे हैं तेज़, हमारे सामने कैरी डब्बा था, वो जा रहा था। जब वो क्योंकि हमने रुमाल बांधे हुए थे, दोनों ने ऐसे करके आन के लगाए, रुमाल बांधे थे, तो मुश्कूक ही लग रहे थे हम। तो जब हमने बाइक खींची ना, स्पीड मारी बाइक की, तो सामने कैरी डब्बे वाले जा रहे थे, उन्होंने और तेज़ कर दी, उन्होंने इतनी तेज़ भगाई। अब हम समझ रहे थे हम कैरी डब्बे के साथ लगा के ना ये सड़क पार कर लेंगे, हम भी सिक्योर हैं वो भी सिक्योर है, और कैरी डब्बे वाले समझ रहे थे डाकू आ गए। कैरी डब्बे वाला भगाई जा रहा था, लेकिन कितना वो भगाता, पत्थर आए थे, छोटे छोटे पत्थर आते, तो कैरी डब्बा उस हिसाब से नहीं भाग सकता, 1 2 5 भाग जाना था। हम जब भगा के उसके लाल भी गए, तो उसको मैं कहा भाईजान सी ताड़े नाल ही है, उससे परेशान ना हो। उन्होंने कहा ठीक है, क्योंकि वो फैमिली थी, लाजमी होते फैमिली वाले ज़्यादा वो होते हैं, अपने आप को सिक्योर करने की कोशिश करते हैं। फिर हमने उनके साथ ना हमने काफ़ी लंबा सफ़र तय किया। अब आगे ना फिर एक पंप आ गया गुजरावाला इसके पास, वहाँ पे अब पंप आ गया, वहाँ पे ना वो कहता है मुझे सोने दे, वो भी भाई उसकी एक ही जिद थी, कहना मुझे सोने दे। मैं क्या नहीं सोना नहीं है, मैं कहा मैं बाइक चला लेता हूँ, कहता ठीक है तू चला ले। भाई हम दोनों बैठे, उसने रुमाल पकड़ के ना अपनी कमर में और मेरी कमर के साथ बांध दिया, और पीछे झटके लगा के ऐसे करके सो रहा है, मैं बाइक चला रहा हूँ। मैं जब गुजरावाले तक पहुंचा ना, यकीन करें मुझे चलती आंखों में, खुली आंखों के अंदर ना वो VLC प्लेयर नहीं होते, वो जो उन्होंने नाके पे लगाए होते हैं, वो लगे हुए नजर आए। और कभी नजर आया कि मुझे वार्डन रोक रहा है, अभी मेरी आंखें खुली, मैं ड्राइव कर, तो मैं उसको कह रहा हूँ यार ना चलती मेरी ना खुली आंखों में ना भाई मुझे ख्वाबें आ रही हैं, कभी वार्डन रोक रहा है, कभी आगे ट्रक आ रहा है, कभी कुछ आ रहा है। कहता अच्छा चल यार मैं चलाता हूँ।
यकीन करें वो चला रहा था, मैं तो फिर उसको कह रहा था और मैं थोड़े से होश में था। वो चला रहा था, वो गिरते गिरते ऐसे सो रहा था, कभी बाइक उधर ले जा कभी उधर ले जा। इतनी मुश्किल से हम वहाँ से निकले। यकीन करें कि हमारा ख़तरनाक तरीन सफ़र था, लेकिन एडवेंचर भी इसी को कहते हैं कि अगर आपने नॉर्दर्न एरियाज जाना है ना। हम सुबह फजर टाइम पहुँचे। अब यकीन करें हम परसों रात के निकले हुए, परसों रात 11 बजे के निकले हुए फजर टाइम पहुँचे। और क्या था, सारा सफ़र ही था और कुछ भी नहीं था। 2 घंटे हमने जो सा वो किया। इसलिए मैं आपको यही सजेशन दूंगा कि भाई अगर आपने निकलना है तो सिक्योर होकर गाड़ी शाड़ी सामान समून में निकाला करें, बाइक के ऊपर कभी ना करना। हाँ, एडवेंचर अगर आप ज़िंदगी का मज़ा लेना है, एडवेंचर करना है तो फिर बाइक पे चलें, लेकिन अपने आप को सिक्योर रख के चले। हम अपने आप को सिक्योर रख के नहीं गए थे। ना हमारे पास कोई एक्स्ट्रा कोई पंप था, ना पेट्रोल की बोतल थी, ना कोई हवा, ना कोई पैंचर, ना हमारा पेट्रोल था, ना हमें ऐसी चीज़ें कोई लगानी आती थी। क्योंकि लोग जो ऐसे टूरिस्ट जाते हैं ना, उनके पास ये सारे टूल्स होते हैं और उनके पास जुगाड़ सारे होते हैं। भाई कैसे, मतलब हमारे पास कोई ऐसा टूल छूल कोई ऐसी चीज़ें चूज़ें नहीं थी। बहरहाल हम निकल पड़े। अब घर हमारा ना तकरीबन 2 किलोमीटर का है। हम वहाँ से आहिस्ता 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 घर पहुँचे, फजर हो गई। अब वो मुझे कह रहे कि तू मोटरसाइकिल लेके जा, मैं कह रहा हूँ कि तू मुझे घर छोड़ के भाई मोटरसाइकिल लेके जा। अब हम दोनों वहाँ पे बैठे जिद पे अड़े हुए हैं, क्योंकि नींद दोनों को आई थी। इतनी हैवी नींद आई हुई थी कि अब बाइक ना चले। मैं कहा पैदल चले जाते हैं, बाइक को यहाँ पे स्टैंड पे लगा देते हैं। इतना बुरा हाल था हमारा, इतना बुरा हाल था। लेकिन अल्लाह के करम से अल्लाह ताला ने हमें सेव और महफूज हमें वापस घर पहुँचा दिया अपना। और अल्लाह का शुक्र है कि उसके बाद हमने, मतलब कभी बात होती है तो हम अपने कानों को हाथ लगाते हैं कि हमने ऐसा एडवेंचर नहीं करना जिसके बाद ना कोई सिक्योरिटी, ना कोई रास्तों का इतना नॉलेज, ना गल ना बात। उसके बाद हम गए हैं 1-2-4 बार गए हैं, लेकिन हम गाड़ी पे गए हैं, सिक्योर होके गए हैं। अल्लाह का शुक्र है सारा कुछ ले लो के गए थे। आज के लिए इतना ही। मुझे सांस चढ़ के इतना लंबा बोलना कोई आम बात नहीं है भाईजान। आज के लिए इतना। इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ नए मज़े के साथ। अल्लाह हाफिज़।